Good morning, everyone. I welcome you all on the digital platform of MCIT College. Today, we will discuss about the parthenogenesis. Now, what do you understand by parthenogenesis? Right? When we say parthenogenesis, this term was given by Charles Bonnet. Right? He saw parthenogenesis in the sea urchin. Right? Sea urchin eggs. Now, the question arises, what do we mean by parthenogenesis? So, we can say it is a process of reproduction, or it is a kind of reproduction in which what happens? Fusion doesn't occur, but organisms are formed. That means we can easily say that here fusion is not occurring, right? Or fertilization is not occurring, but organisms are forming without fusion, without fertilization, but as a result, organisms are formed. So it is a special type of reproduction, we can say. So yahan pe kya hoga? Fusion नहीं होगा, fertilization process नहीं होगा, but ultimately individual form होगा, right? That means individual का formation वहाँ पर हो रहा है. Now, second thing which arises is, what do we call the organisms formed by parthenogenesis? That means the organisms formed by parthenogenesis are called as parthenogenon, और पार्थेनोजीनोट और पार्थोजीनोट, राइट? दीज आर ऑर्गेनिजम्स फॉर्म्ड फ्रॉम द प्रोसेस ऑफ पार्थेनोजेनेसिस. एंड व्हेन वी डिफाइन दिस प्रोसेस, वी कैन कंक्लूड दैट इट इज अ प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन in which organisms or individuals are formed without fertilization. That just means that fusion doesn't occurs here, two individuals are not involved here, right? Now, when we classify the parthenogenesis, we can say that it is of different types. Like, suppose ye parthenogenesis hai, right? Toh jab hum ise classify karte hain, two parts mein classification hota hai. Firstly, natural, second, artificial. Natural के भी दो types again होते हैं, erhenotoki and thallitoki. Thallitoki के again two types होते हैं, amiotic and meiotic, right? Meiotic के again दो types होते हैं, restitution and auto fertilization. All right, so in this way hum parthenogenesis ko classify kar. Now, when we talk about the artificial parthenogenesis, here we will observe three types are there. First will be chemical type, second will be
physical and third will be mechanical, right? So in this way parthenogenesis is classified. One more special type of parthenogenesis is observed. This is called as gynogenesis, right? This is special type of parthenogenesis which is observed in the organisms. Now hum one by one ek ek part ko lenge and us cheez ko understand karenge ki kis tarah se ye processes aage further on carried hote. All right, फर्स्टली अगर हम कंसिडर करते हैं नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस को, दैट जस्ट मीन्स कि ये जो प्रोसेस है वो नेचुरली अकर हो रहा है, कोई आर्टिफिशियल मीन्स वहाँ पे हिंडर करने के लिए नहीं है या फिर इंटरफेयर करने के लिए वहाँ प्रेजेंट नहीं है, इसलिए हम उसे बोलेंगे नेचुरल टाइप ऑफ पार्थेनोजेनेसिस. वहीं अगर हम सेकेंडली कंसिडर करते हैं आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस को, तो यहाँ पर आर्टिफिशियली इन लेबोरेटरीज इंड्यूस करवाया जाता है पार्थेनोजेनेसिस को. तो अगर आर्टिफिशियल मीन्स के थ्रू पार्थेनोजेनेसिस होता है प्रोसेस, देन वी से दैट आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस इज अकरिंग. और इफ़ नेचुरल मीन्स के थ्रू, दैट मीन्स नेचुरल इन्वायरमेंट ही उसे सपोर्ट कर रहा है, तो हम उसे बोलेंगे नेचुरल टाइप ऑफ पार्थेनोजेनेसिस, राइट? सो इस तरह से हम नेचुरल एंड आर्टिफिशियल पार्थेनोजेनेसिस को डिस्टिंग्विश ईजिली कर सकते हैं. नाउ यहाँ पे देखते हैं, फर्स्ट पार्ट है नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस. राइट, सो नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस वी हैव डिस्कस्ड दैट इन दिस नेचुरल मीन्स आर देयर, राइट? इट मीन्स वी कैन से इट इज़ अकरिंग नेचुरली एंड वी हैव नो रोल प्लेइंग इन दैट, राइट? ह्यूमंस कैन नॉट इंड्यूस इट, इट इज़ इंड्यूस्ड बाय द नेचर, एनवायरमेंट, सन लाइट, और वी कैन से वाटर, एयर, विंड, ऑल दीज फैक्टर्स कम्बाइन टुगेदर, ऑल द एनवायरमेंटल कंडीशंस कम्बाइन टुगेदर to process this phenomenon, right? So it is occurring in natural conditions, we can say. So first thing hum bolenge natural conditions or natural environment ke through ho raha hai. Secondly hum bol sakte hain ki human interference yahan nil hai, there is no human interference, राइट? नाउ जब हम नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस को स्टडी करते हैं तो इसे हम फर्दर ऑन डिवाइड करते हैं, राइट? सो फर्स्ट बेसिस जो है डिवीजन का नेचुरल पार्थेनोजेनेसिस का, वो होता है बेसिस ऑफ साइकिल, राइट? साइकिल के बेसिस पर हम फर्स्टली डिवाइड करते हैं पार्थेनोजेनेसिस को. दैट मीन्स फर्स्ट टाइप इज कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस. इन ऑर्गेनिजम्स की इफ हम बात करते हैं तो इन ऑर्गेनिजम्स में कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस ही होता है. दैट मीन्स इफ रिप्रोडक्शन हो रहा है या इफ न्यू इंडिविजुअल्स फॉर्म हो रहे हैं तो कंप्लीटली डिपेंडेंट किस पे है, वो पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस पर. तो हम बोल सकते हैं कि कंप्लीट पार्थेनोजेनेसिस है, दैट मीन्स हेयर इंडिविजुअल्स डेवलप बाय दिस और बाय दी पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस ओनली. देयर इज नो डिपेंडेंस ऑन द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, राइट? ऑर्गेनिजम्स आर फॉर्म्ड कंप्लीटली ऑन द बेसिस ऑफ पार्थेनोजेनेसिस, राइट? एंड सेकेंड वी विल टॉक अबाउट द इनकम्प्लीट पार्थेनोजेनेसिस.
Here we can say completely they are not dependent upon the parthenogenesis, right? So complete dependence for the birth or for the individual growth is not on parthenogenesis. Complete dependence on parthenogenesis is not there, right? फर्दर हम इनकम्प्लीट पार्थिनोजेनेसिस को अगेन टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं. जब हम फर्स्ट टाइप की बात करते हैं तो फर्स्ट टाइप में होता है दैट एक पार्थिनोजेनेसिस एक सेक्शुअल रिप्रोडक्शन. पार्थिनोजेनेसिस सेक्शुअल रिप्रोडक्शन, पार्थिनोजेनेसिस सेक्शुअल रिप्रोडक्शन, इन दिस वे साइकिल गोज ऑन, राइट? दैट इन वन ईयर one time parthenogenesis occurs and second time sexual reproduction occurs. In this way they complete 1 year cycle. That means hum bol rahe hain ki ek year mein wo half year ya one time if wo do times reproduction karte hain to ek year mein one time parthenogenesis ke through individuals birth lete hain and second time mein सेक्शुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू इंडिविजुअल्स जो हैं वो बर्थ लें, राइट? वहीं हम अगर बात करते हैं सेकेंड टाइप की इसमें, तो सेकेंड टाइप में होता है कि बहुत सारी सीरीज पार्थिनोजेनेसिस की है, देन वन सेक्शुअल रिप्रोडक्शन अकर होता है. देन अगेन बहुत सारी सीरीज पार्थिनोजेनेसिस की है, देन वन टाइम सेक्शुअल रिप्रोडक्शन अकर्स. इन दिस वे दिस इज cyclic and this is acyclic type, right? We can say that this type is cyclic. That means it is occurring in cycle form, one time parthenogenesis, one time sexual reproduction. But when we talk about this thing, this is acyclic, right? Bahut sare parthenogenesis processes hain, then ek summer mein sexual reproduction occur hota hai, right? In summers, sexual reproduction occurs there. So, in this way, cyclic and acyclic parthenogenesis are parts of incomplete parthenogenesis. Now, when we discuss about the natural parthenogenesis, first basis was cycle. On the basis of cycle, complete parthenogenesis occurs in the individuals of lizards, which is Lacerta saxicola. This is a kind of American lizard, and in this organism parthenogenesis occurs in the natural process and complete parthenogenesis occurs here. So we observe that here only the females are present, males are absent. Females are present only and males are not present, or they are not present in the call. सेकेंडली, जब हम साइक्लिक रिप्रोडक्शन और साइक्लिक पार्थिनोजेनेसिस की बात करते हैं, इसमें एग्जाम्पल आता है गॉल फ्लाइज का, राइट? गॉल फ्लाइज का एग्जाम्पल आता है. वहीं हम ए साइक्लिक की बात करते हैं तो इनमें एग्जाम्पल आता है हमारे अफिड्स का. अफिड्स भी एक छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, उनका एग्जाम्पल इसमें कॉन्स्टिट्यूट करता है. नाउ सेकेंड बेसिस जब हम लेते हैं पार्थिनोजेनेसिस के, नेचुरल पार्थिनोजेनेसिस का, तो सेकेंड बेसिस पे हम बात करेंगे और सेकेंड बेसिस हमारा रहता है क्रोमोसोम के बेसिस पर, राइट? सो क्रोमोसोम्स यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल रहेंगे इन्हें डिवाइड करने के लिए. सो सेकेंड बेसिस ऑन द बेसिस ऑफ क्रोमोसोम्स हम कंसिडर करेंगे वन बाय वन थिंग्स को. बेसिस ऑफ क्रोमोसोम्स हम नेचुरल को फर्स्ट डिवाइड करते हैं एरहेनोटॉकी, राइट? तो फर्स्ट we will talk about the Erhenotoccus parthenogenesis.
और इसका सेकेंड नेम है हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस. दैट जस्ट मीन्स दैट हेयर ओनली वन सेट ऑफ क्रोमोजोम इज प्रेजेंट. हैप्लॉइड वर्ड से हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं इजीली दैट ओनली वन सेट ऑफ क्रोमोजोम प्रेजेंट होगा इन इंडिविजुअल्स के अंदर, तो हम उसको बोलेंगे हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस. एंड जब हम हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस की बात करते हैं तो इसमें एग्जाम्पल्स आते हैं हमारे इंसेक्ट्स के, राइट, इंसेक्ट्स में बीज के. सेकेंडली इसमें एग्जाम्पल आते हैं एरेक्निड्स के, एंड थर्डली रोटिफर्स के एग्जाम्पल्स आते हैं. इन तीनों एग्जाम्पल्स को हम इजीली स्टडी कर सकते हैं. नाउ जब हम फर्स्टली लेते हैं इंसेक्ट्स का एग्जाम्पल, राइट, इंसेक्ट्स में हम बात करते हैं हमारा कोलियोप्टेरा ग्रुप, लैपिडोप्टेरा ग्रुप में फिर भी कम प्रेजेंट होता है बट लैपिडोप्टेरा ग्रुप, राइट, हेमिप्टेरा ग्रुप, ये सारे ऑर्डर्स हैं इंसेक्ट्स के, राइट, हाइमेनोप्टेरा. इन ऑर्डर्स में हमें हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस और एरेनोटोकस पार्थेनोजेनेसिस ऑब्जर्व होता है, राइट. जब हम बात करते हैं इंसेक्ट्स में ही हनी बीज की, राइट, हनी बीज की बात करते हैं तो हनी बीज में हम एग्जाम्पल लेके अंडरस्टैंड करेंगे तो हमें ज़्यादा इजीली समझ आएगा. जब हम हनी बीज की बात करते हैं, हनी बीज की थ्री कास्ट होती है. फर्स्टली हम बोलते हैं क्वीन है, राइट, देन ड्रोन्स हैं, एंड देन वर्कर्स हैं, राइट. वर्कर्स हमें पता है फीमेल्स होती हैं एंड क्वीन भी क्या है, एक फीमेल. बट जब हम ड्रोन्स की बात करते हैं, ड्रोन्स मेल्स होते हैं और ये भी हमें पता है कि ये हैप्लॉइड होते, राइट, वी नो दैट दे आर हैप्लॉइड. सेकेंड थिंग, क्वीन फीमेल है, वर्कर्स भी फीमेल्स हैं एंड ये दोनों कैसे होते हैं, डिप्लॉइड नेचर के होते, टू एन नेचर के होते हैं, डिप्लॉइड नेचर के होते हैं एंड दे आर फीमेल्स. एंड इफ दे आर ऑफ डिप्लॉइड नेचर दैट मीन्स हेयर फर्टिलाइज्ड एग्स आर प्रेजेंट, राइट. एक सिंपल सी चीज़ है कि कोई चीज़ डिप्लॉयड है नेचर में, राइट, तो मे बी वाई इट इज़ डिप्लॉयड, बिकॉज फर्टिलाइजेशन हैज़ अकर्ड देयर. फर्टिलाइजेशन मेक्स द जाइगोट डिप्लॉयड, दैट्स वाई ऑर्गेनिज्म इज फॉर्म्ड एज अ डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म, राइट. सो द एग्स प्रेजेंट हेयर कैन बी फर्टिलाइज एग्स, फर्टिलाइज्ड एग्स प्रेजेंट होंगे यहाँ, राइट. नाउ जब हम मेल्स की बात करते हैं तो ये हैप्लॉइड हैं और ये अकर हो रहे हैं अनफर्टिलाइज्ड एग्स से, एंड अनफर्टिलाइज्ड एग्स से इफ ये फॉर्म होते हैं तो इन्हें हम बोल सकते हैं कि ये पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू फॉर्म हो रहे हैं. तो एक कंक्लूजन हमारा यहाँ ये निकलता है कि फीमेल्स जो हैं वो फर्टिलाइज्ड एग के थ्रू फॉर्म होती हैं, बट बिकॉज ये क्या है, हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस, तो यहाँ पे जो मेल्स होंगे वो हैप्लॉइड होंगे, अनफर्टिलाइज्ड एग्स के थ्रू फॉर्म होंगे, प्लस पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू ये मेल्स फॉर्म होंगे. तो जब हम बीज की बात करते हैं तो मेल्स का फॉर्मेशन है हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू. अब हम बोल रहे हैं हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू क्यों है, क्योंकि अनफर्टिलाइज्ड एग से वो फॉर्म हुआ, राइट, और पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू वो फॉर्म हुआ है इसलिए ये हैप्लॉइड, राइट. सो हमें हनी बी का डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है, हमें पता है क्वीन का एब्डोमेन बहुत बड़ा होता है, ड्रोन्स कैसे होते हैं, वर्कर्स कैसे होते हैं, राइट. बस हमें ये बताना था कि कैसे ये फॉर्म हो रहा है. तो जब हम क्वीन यहाँ लिखते हैं, यहाँ हम लिखते हैं ड्रोन्स, तो ड्रोन्स आर फॉर्म्ड बाय एन हैप्लॉइड एंड पार्थेनोजेनेसिस. क्वीन इज डिप्लॉइड,
Again, workers are deployed, so they are formed as such. N from egg, and N from the male gamete. They both combine to form 2N structures. Now, second example लेते हैं arachnids का. एंड जब हम एरेक्निड्स की बात करते हैं तो उनमें भी हमें इस तरह के स्ट्रक्चर्स ही देखने को ऑब्जर्व होते हैं. एरेक्निड्स में हम ऑब्जर्व करेंगे कि जो फीमेल्स हैं अगेन वो डिप्लॉयड होंगी, लेकिन जो मेल्स हैं वो अगेन हैप्लॉयड होंगे. एंड मेल्स आर फॉर्म्ड बाय द पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस. एरेक्निड्स में हमारे आते हैं टिक्स एंड माइट्स, राइट? दे आर एग्जाम्पल्स ऑफ एरेक्निड्स. नाउ थर्डली हम बात करते हैं, थर्ड एग्जाम्पल रोटिफर्स की. रोटिफर्स में भी हम ऑब्जर्व करेंगे कि मेल्स या फीमेल्स जो होते हैं बोथ पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू फॉर्म होते हैं, एंड बोथ मेल्स एंड फीमेल्स आर हैप्लॉइड. That means दोनों का formation जो है वो पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू हो रहा है, राइट? और इसमें एक एग्जाम्पल होता है डेलॉइडिया, राइट? ये ऑर्गेनिजम्स हमें देखने को मिलते हैं, इसका एग्जाम्पल हमने लिख दिया, राइट? तो ये है हमारा एरेनोटोकस पार्थेनोजेनेसिस या हैप्लॉइड पार्थेनोजेनेसिस, जिसके हमने थ्री एग्जाम्पल्स ली. नाउ हम बात करेंगे सेकेंड बेसिस ऑफ क्रोमोसोम्स के बेसिस पर सेकेंड टाइप ऑफ पार्थेनोजेनेसिस. यहाँ से चल रहे हैं हम, फर्स्ट हमने एरेनोटोकी लिया क्रोमोसोम के बेसिस पर, सेकेंड हम थैलीटोकी को कंसिडर करेंगे. थैलीटोकी का मीन्स होता है डिप्लॉयड सेट ऑफ क्रोमोसोम्स. That means यहाँ हैप्लॉइड थे क्रोमोसोम्स, वहाँ पे क्रोमोसोम्स कैसे होंगे? डिप्लॉयड टाइप के. और डिप्लॉयड टाइप के क्रोमोसोम्स कैसे फॉर्म हो रहे हैं ये हम इजीली एग्जाम्पल्स के थ्रू ऑब्जर्व करेंगे. राइट? देखते हैं, सेकेंड टाइप है हमारा थैलीटोकस पार्थेनोजेनेसिस. जब इस टाइप के पार्थेनोजेनेसिस को कंसिडर किया जाता है तो यहां पर हम इसको सेकेंड नेम अगेन देते हैं डिप्लॉयड पार्थेनोजेनेसिस. दैट मींस इस पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू भी डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स का फॉर्मेशन होता है, या फिर वी कैन से कि 2N ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो फॉर्म हों. नाउ थैलीटोकी को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं. फर्स्ट पार्ट हमारा आता है एमियोटिक, राइट? हम बोल रहे हैं कैसे डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स फॉर्म होंगे, हाउ डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स आर फॉर्म्ड. तो उस बेसिस को रखते हुए हम फर्स्ट बेसिस देते हैं एमियोटिक. नेम इट्सेल्फ सजेस्ट करता है एमियोटिक, दैट मीन्स देयर इज मियोसिस प्रोसेस नॉट अकरिंग और इट इज एब्सेंट देयर, राइट? दैट मीन्स मियोसिस, विच मियोसिस इज एब्सेंट देयर? फर्स्ट मियोसिस, विच इज रिडक्शन डिविजन. सो रिडक्शन डिविजन विल बी एब्सेंट देयर और इट विल नॉट अकर देयर, or meiosis will not occur there. So as a result, mitosis type of division will occur. If it is ameiotic, that means meiosis is absent and mitosis like activities or cell divisions will occur there. Mitosis occur hoga, and if mitosis occur hota hai, so that just means ki again easily diploid organisms hamare form ho jayenge. कोई रिडक्शन नहीं होगा, राइट? रिडक्शन नहीं होगा तो रिडक्शन नहीं होने के कारण इजीली
डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स का फॉर्मेशन हो जाएगा, राइट। सेकेंड देखते हैं हम मियोटिक डिविजन होता है, यानी कि मियोसिस यहाँ पर होगा। एंड मियोसिस होने के बाद भी कैसे हो सकता है, ये कैसे पॉसिबल है कि डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स वहाँ प्रेजेंट हो, तो उस एक्टिविटी को हम नेम देते हैं डिप्लोसिस, राइट। इट इज कॉल्ड एज डिप्लोसिस वेयर डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स आर फॉर्म्ड इवन इन द प्रेजेंस ऑफ मियोसिस। सो डिप्लोसिस मीन्स हुआ डिप्लॉयड क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट। एंड व्हाई, और वी कैन से हाउ डिप्लॉयड क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट देयर, इस चीज को हम ऑब्जर्व करते हैं कि मियोसिस होने के बाद भी, मियोसिस प्रोसेस इज गोइंग ऑन, स्टिल डिप्लॉयड ऑर्गेनिजम्स इज फॉर्म्ड। दैट मीन्स वहां पे क्या होगा, दो क्रोमोसोम्स आपस में यूनाइट कर जाएंगे एंड यूनाइट करने के बाद डिप्लोसिस एक्टिविटी प्रोसेस या होगा कंसिडर किया जाए। दैट मीन्स यहाँ पे क्रोमोसोम्स का यूनियन हो रहा है, यूनियन के कारण डिप्लोसिस हो रहा है एंड डिप्लॉयड क्रोमोसोम्स उसकी वजह से वहाँ पर प्रेजेंट रहेंगे, राइट। सो डिप्लोसिस अकर्स देयर। एंड अब हम बोलते हैं डिप्लोसिस इफ वहाँ पर अकर हो रहा है तो डिप्लोसिस के भी कोई प्रोसेस हो गए, कैसे डिप्लोसिस हो रहा है, कोई तो रीज़न होगा, कोई तो प्रोसेस अकर हो रहा होगा वहाँ पे जिसके कारण डिप्लोसिस वहाँ पर हो रहा है। तो हम एक बार वापस से कंसिडर करते हैं, हमने एरेनोटॉकी पढ़ लिया जिसमें हमने थ्री एग्जांपल्स देखे, थैलीटॉकी में हम एमियोटिक पढ़ रहे थे, दैट मीन्स माइटोसिस एक्टिविटीज़ यहाँ होंगी, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म फॉर्म होगा। यहाँ पे मियोसिस होगा, मियोटिक सेकेंड है, लेकिन डिप्लोसिस प्रोसेस अकर होगा। अब डिप्लोसिस प्रोसेस दो रीजंस की वजह से अकर हो सकता। फर्स्ट रीजन हम बोलते हैं रेस्टिट्यूशन। रेस्टिट्यूशन नेम खुद ही अपने आप को सजेस्ट करता है कि रेस्टिट्यूशन क्या होता है। रेस्टिट्यूशन का मतलब है एक तरह से रेस्ट में जाना, राइट, और अंडरगोइंग सर्टेन रेस्ट। तो मियोसिस तो हो रहा है, मियोसिस प्रोसेस इज गोइंग ऑन, बट इट इज गोइंग अंडर द रेस्टिट्यूशन। दैट जस्ट मीन्स दैट इन मियोसिस फर्स्ट, राइट, क्रोमोसोम्स सेपरेट होते हैं एंड एनाफेज स्टेज में हम देखते हैं कि दोनों पोल्स पर क्रोमोसोम्स माइग्रेट कर जाते हैं। तो पोल माइग्रेशन ऑब्जर्व होता है क्रोमोसोम्स का एंड उसके बाद टेलोफेज स्टेज आती है जिसमें साइटोप्लाज्म जो है वो भी डिवाइड कर जाता है। बट यहाँ पे क्या होगा, साइटोप्लाज्म डिवीजन जो होता है वो नहीं होगा। एंड इफ साइटोप्लाज्म डिवीजन नहीं हो रहा है, रेस्ट पे आ गया ये वाला डिवीजन, तो क्या होगा, ओनली केवल सिंगल जो होगा सेल फॉर्म होगा, सिंगल सेल ही फॉर्म होगा। इसलिए हम इस टर्म को नेम देते हैं रेस्टिट्यूशन, जिसका साफ साफ मीनिंग ये हुआ कि मियोसिस फर्स्ट जो है वहाँ पर क्रोमोसोम्स इजीली सेपरेट हो रहे हैं, पोल्स पर माइग्रेट कर रहे हैं एनाफेज स्टेज में, बट और वी कैन से एनाफेज फर्स्ट स्टेज में, बट हो क्या रहा है वहाँ पर, साइटोप्लाज्म डिविजन अकर नहीं हो रहा, टू सेल्स फॉर्म नहीं हो रहे हैं, फॉर्मेशन नहीं हो रहा है। एंड टू सेल्स इफ फॉर्मेशन नहीं होता है टू सेल्स का, तो वन सेल एज अ रिजल्ट रेजिड्यू में बच जाता है, राइट, वन सेल परसिस्ट देयर। एंड बाद में मियोसिस सेकेंड जब होगा तो वन सेल ही अपने आप को डिवाइड कर, तो यहाँ पर क्योंकि वन सेल बच जाएगा, राइट, तो ये कैसे हो जाएंगे, फॉरेन नेचर के हो जाएंगे। इन फॉरेन नेचर के होने के बाद ये जब डिवाइड होगा तो टू एन नेचर के हो सकते हैं, दो सेल्स जो फॉर्म होंगे वो टू एन नेचर के हो सकते हैं। या फिर सेकेंड कंडीशन हमारे पास ये भी आती है कि हमने बोला मियोसिस फर्स्ट रिडक्शन डिवीजन की तरह होता है, राइट, लेकिन यहाँ पे क्या होगा,
रिडक्शन नहीं हो पाया सपोज, और 2n2n रह गए. 2n2n रह के आगे माइटोसिस, बिकॉज कैसी एक्टिविटी होती है, जस्ट लाइक मियोसिस सेकेंड जो है, जस्ट लाइक माइटोसिस होती है, तो एज अ रिजल्ट इंडिविजुअल्स डिप्लॉयड ही रह जाते हैं. तो इस चीज़ को हम एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं डायग्राम के थ्रू. डायग्राम देखते हैं, एक सेल है, इंटरफेज स्टेज में गया, बीच में इसमें काफ़ी सारी स्टेजेस आई, राइट, सेपरेशन भी हुआ, दिस इज मेटाफेज फर्स्ट, सेपरेशन भी हुआ, पोल्स तक भी ट्रांसफर हुए ये, बट एज अ रिजल्ट व्हाट हैपेंस, टू एन को एन होना था, राइट, बट वो फोर एन हो जाएंगे. क्वाड्री जो होता है, फोर एन वाला जो स्ट्रक्चर होता है, वो फॉर्म कर लें. तो एज अ रिजल्ट अगैन क्रोमोजोम सारे के सारे यहाँ पे प्रेजेंट रहेंगे, राइट. दैट मीन्स रेस्टिट्यूशन अकर्स हेयर और साइटोप्लाज्म डिविजन डज नॉट अकर्स, राइट. इसलिए हम बोलेंगे कि जो आगे फॉर्म होगा मियोसिस सेकेंड के थ्रू, उस मियोसिस सेकेंड के थ्रू जो फॉर्मेशन होगा वो नॉर्मल 2N या डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म का होगा. इसे हम बोलते हैं डिप्लोसिस का वन फैक्टर रेस्टिट्यूशन. इसका एग्जाम्पल है हमारे लेपिडोप्टेरन्स, जिसमें बटरफ्लाइज आती हैं, उस ऑर्डर को हम इसमें पुट करते हैं, दैट इज लेपिडोप्टेरन्स. सेकेंड प्रोसेस हमारा आता है ऑटो फर्टिलाइजेशन, दैट मीन्स मियोसिस हो रहा है, अगेन मियोसिस इज गोइंग ऑन, मियोसिस फर्स्ट भी हो रहा है, सेकेंड भी हो रहा है, बट मियोसिस के रिजल्ट में जो हमें ऑर्गेनल्स मिल रहे हैं, दैट मीन्स मियोसिस के बाद हमें दो ऑर्गेनल्स मिलेंगे, एक हमारा होगा एग, राइट, विच इज अ बिगर साइज, जो बड़ी साइज का होगा, एंड सेकेंड हमारी होगी स्मॉल. तो जो एग होगा वो एन होगा हैप्लॉइड, दिस इज अगेन हैप्लॉइड, बट दिस एग फ्यूजेस विद एनी ऑफ द पोलर बॉडीज, राइट. सो द स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस, एग फ्यूजेस विद पोलर बॉडी एंड फॉर्म अ डिप्लॉइड स्ट्रक्चर, और डिप्लोसिस अकर्स देयर, राइट. सो दिस इज द पोलर बॉडी इन, this is again egg n. So as a result what happens, auto fertilization is considering here, both the cells fuse together, that's why hum ise auto fertilization naam dete. That means khud hi ke cell ke sath fuse ho raha hai, auto means khud ke cell ke sath hi fusion wahan par consider ho raha hai, that's why hum ise auto fertilization name easily दे देते. तो यहाँ पे ऑटो फर्टिलाइजेशन होता है, पोलर बॉडी किसी भी पोलर बॉडी के साथ एक फ्यूज कर जाता है एंड डिप्लॉयड नेचर का हो जाता है. दैट मीन्स मियोसिस हो रहा है बट फ्यूजन भी हो रहा है. और इसका एग्जाम्पल है हमारे श्रिम्प. श्रिम्प इसके एग्जाम्पल में आते, राइट. तो इस तरह से ये वाला प्रोसेस कंसिडर होता है, राइट. नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन की. आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन का मीनिंग ही क्या हुआ कि नेचर में ये वाला फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ,
आर्टिफिशियली पैथोजेनेसिस को इंड्यूस कराया जा रहा है एंड एज अ रिजल्ट फॉर्मेशन हो रहा है. कंसिडर करते हैं आर्टिफिशियल को जो कि हमारा सेकेंड टाइप है. कहाँ इंड्यूस हो रहा है? लेबोरेटरीज में, कंडक्टेड बाय ह्यूमंस. ह्यूमंस इंड्यूस करा रहे हैं या ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करा रहे हैं जिससे कि आर्टिफिशियली लेबोरेटरी कंडीशंस में भी हम पैथोजेनेसिस को इंड्यूस करा सकें. सो इट इज़ अ टाइप ऑफ आर्टिफिशियल पैथोजेनेसिस. सो जब हम इसको डिफाइन करते हैं तो हम बोल सकते हैं इट इज़ अ प्रोसेस इन विच आर्टिफिशियली इन लेबोरेटरी कंडीशंस पैथोजेनेसिस इज इंड्यूस्ड और सच काइंड ऑफ एनवायरनमेंट इज प्रोवाइडेड टू दैट स्पीशीज सो दैट पैथोजेनेसिस कैन अकर देयर. राइट. सो सेकेंड थिंग, एनवायरमेंटल कंडीशंस ऐसी प्रोवाइड करवाई जाती हैं उन्हें. एनवायरमेंट की कंडीशंस आर प्रोवाइड. नाउ इसे भी हम फर्दर ऑन थ्री काइंड्स में बाइफोकेट करते हैं. फर्स्ट आता है केमिकल मीन्स और बाय केमिकल. राइट. सम केमिकल एजेंट्स विच कैन बी यूज टू इंड्यूस आर्टिफिशियल पैथोजेनेसिस आर एज सच सर्टेन एसिड्स और बेसिस कैन बी टेकन. सुक्रोज ग्लूकोज कैन बी टेकन. स्ट्राइक्निन काइंड ऑफ केमिकल कैन बी टेकन. क्लोराइड्स ऑफ पोटेशियम सोडियम कैल्शियम कैन बी टेकन. सर्टेन काइंड ऑफ सॉल्ट्स कैन बी टेकन टू इंड्यूस पैथोजेनेसिस. नेक्स्ट, एल्कोहल्स, ईथर्स, बेंजीन एट्सेट्रा कैन बी टेकन. ब्लड सीरम, सम कोलेस्ट्रॉल लाइक एजेंट्स, ऑल दीज केमिकल्स कैन बी टेकन टू इंड्यूस पैथोजेनेसिस इन लेबोरेटरीज. दे आर एसिड्स, बेसिस, सुक्रोज ग्लूकोज, स्ट्राइक्निन, क्लोराइड्स ऑफ सर्टेन सब्सटेंसेस, सॉल्ट्स कैन बी देयर, इवन दी वी कैन से फैट सल्यूबल or fat solvents can be there which solute the fats. Right. Blood serum can be there. So they induce easily parthenogenesis. Secondly, we talk about the physical agents or physical means. Physical means mein hamara aata hai temperature, low or high temperature. By lowering or higher the temperature or by increasing or decreasing the temperature, parthenogenesis can be induced. Second, हमारा आता है electrical shocks. Electricity can be given to it and shock can be given, which can induce parthenogenesis in the laboratories. And thirdly, हम consider करते हैं UV light को. UV light can also induce parthenogenesis in the eggs. Now, third हमारा आता है mechanical means. Chemical means का मतलब हुआ chemicals के through हो रहा है. Physical means मतलब कुछ environmental conditions है. And mechanical means means हम कुछ mechanics वहाँ पर apply कर रहे. Mechanical means में by pricking, by needle, right, or by shaking. These two mechanical means can be used to induce artificial parthenogenesis in the laboratory by the
humans or by the mankind, right? So it is involved in artificial means. Now जब हम as a result इसको एक framework में रखते हैं तो हम बोलते हैं parthenogenesis को हमने further two types में divide किया, natural and artificial. Natural को हमने further एक cyclic basis पर divide किया और cycle के basis पर divide किया, जिसे हमने बोला cyclic and acyclic. Cyclic means हुआ one parthenogenesis, one sexual reproduction. Parthenogenesis sexual reproduction per year, right? इसका example था हमारे gall flies. Acyclic reproduction की जब हमने बात की तो parthenogenesis के बहुत सारे one sexual, then parthenogenesis one sexual in summer, right? देन एरेनोटॉकी एंड थेरेटॉकी. एरेनोटॉकी हेप्लॉइड है, इसमें एग्जाम्पल्स आते हैं इंसेक्ट्स, एरेक्नीड्स, रोटिफर्स, राइट. थेलीटॉकी डिप्लॉइड है, तो डिप्लोसिस अकर होता है और डिप्लोसिस ये वाला प्रोसेस है, राइट. एमियोटिक एंड मियोटिक, यहाँ पे रेस्टिट्यूशन अकर होता है, दैट मीन्स रेस्ट करता है. एंड सेकेंड कंडीशन आती है ऑटो फर्टिलाइजेशन की, राइट, जहाँ पे खुद ही पोलर बॉडी के साथ फ्यूज हो जाता है. एंड नेक्स्ट आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन की बात की हमने, केमिकल मीन्स केमिकल एजेंट्स के थ्रू, फिजिकल मीन्स यूवी लाइट टेम्परेचर के थ्रू, मैकेनिकल मीन्स प्रिकिंग के थ्रू, यहाँ पे सॉल्ट्स के थ्रू. सो ये पार्थेनोजेनेसिस के डिफरेंट हम बोल सकते हैं टाइप्स हैं कि किस तरह से पार्थेनोजेनेसिस हमारे यहाँ पर अकर हो रहा है. नाउ एक थर्ड टाइप का पार्थेनोजेनेसिस हमने देखा, स्पेशल टाइप ऑफ पार्थेनोजेनेसिस. इसको हम एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग है. गाइनोजेनेसिस, इसको हम बोलेंगे स्पेशल टाइप. अब गाइनोजेनेसिस का मतलब क्या होता है कि लैबोरेटरी कंडीशंस में, ये भी एक टाइप का आर्टिफिशियल ही है बट लैबोरेटरी कंडीशंस में हम इंट्रोडक्शन करवाते हैं. अब इंट्रोडक्शन कैसा है कि हम गाइनोजेनेसिस को एक और टर्म देते हैं, वो हम एक बार इस चीज़ को एक्सप्लेन करके फिर समझें कि सपोज एक एग है, इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया किसी मेल गैमीट से या स्पर्म से, तो क्या होगा, व्हाट विल हैपन दैट बाय कमिंग इन कॉन्टैक्ट, और वी कैन से स्पर्म इज इंट्रोड्यूस्ड और मेल गैमीट इज इंट्रोड्यूस्ड, तो जैसे ही इसको इंट्रोड्यूस करवाया इससे, ये क्या हुआ, एक्टिवेट हुआ हमारा एग, एक्टिवेशन के अंडर गो जाता है और एक्टिवेट होते ही ये क्या करेगा आगे फर्दर ऑन, पार्थेनोजेनेसिस कंडक्ट करता, राइट. इसलिए हम इस प्रोसेस को स्यूडो फर्टिलाइजेशन भी कहते हैं. अब स्यूडो फर्टिलाइजेशन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि हमने स्पर्म को इंट्रोड्यूस करवाया, मेल गैमेट को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करवाया और जैसे ही एक्टिवेट हुआ हमने इसको रिमूव करवा दिया, एक्टिवेट होते ही हमने रिमूव कर लिया, हटा लिया उसको वहाँ से, और ये एक्टिवेटेड एग अगेन आगे जाके इंडिविजुअल्स को फॉर्म करता है. तो यहाँ पे हम मेल गैमेट्स को क्यों यूज़ कर रहे हैं, ताकि जस्ट हम इस चीज़ को एक्टिवेट करवा सकें और एक्टिवेशन होगा तो फर्दर ऑन डिविजन्स भी होंगे एंड इंडिविजुअल्स का फॉर्मेशन भी होगा. स्यूडो फर्टिलाइजेशन इसलिए कह रहे हैं कि यहाँ पे एम्फीमिक्सिस प्रोसेस नहीं होगा, जिसका मतलब हुआ
कि इसका जो न्यूक्लियस है वो उसके न्यूक्लियस के साथ फ्यूज नहीं होगा, राइट? न्यूक्लियस फ्यूज नहीं हो रहा है, सिर्फ एक्टिवेट होके फटाफट हमने उसे रिमूव कर लिया है, इसलिए पार्थेनोजेनेसिस को हम स्यूडो फर्टिलाइजेशन नाम देते हैं इस वाले को, और ये एक स्पेशल टाइप है गाइनोजेनेसिस जिसे हम नेम करते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं वर्म्स, अर्थवर्म एट्सेट्रा, इनमें हम ये वाले फॉर्मेशन को गाइनोजेनेसिस को इजीली इंड्यूस करवा सकते हैं, और इंड्यूस करवा के हम रिमूव करवा सकते हैं मेल गैमेट्स को, ताकि फॉर्मेशन आगे फर्दर प्रोसीड हो सके।